नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज 24 एक्सप्रेस और मैं हूं आपके साथ कंचन। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। आज पंढरपुर तहसील में आंधी तूफान के साथ तेज बारिश। आज पंढरपुर तहसील में आंधी तूफान के साथ बहुत बारिश होने के कारण यहाँ के किसानों की अंगूर की खेती और सभी फसलों को बुरी तरह से नुकसान हो चुका है। और एक तरफ कोरोना वायरस महामारी के चलते किसानों की फसलों को कोई व्यापारी बड़े दाम में नहीं खरीद सकता। तब किसानों को लाखों रुपए खर्च कर भी इसमें से खर्चा नहीं निकलता। उस समय की उम्मीदें टूट जाती है और किसान की हालत खराब हो जाती है। संवाददाता नवनाथ खिलारे, पंढरपुर से।